अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين اما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم बहुत ही अहम मसला है और नमाज में मुक्तदी को भी ये मसला दरपेश होता है इमाम को भी दरपेश होता है किसी जगह पे आप दो ही हैं एक एक इमाम बन गया एक मुक्तदी बन गया तो अब दोनों ने जमात खड़ी कर दी तो तीसरे आने वाले के लिए जो शरी हुक्म है ना ये उसके बारे में मालूमत ना होने की वजह से कई मसाइल हो सकते हैं कि इमाम के साथ एक मुक्तदी हो तो नया आने वाला जमात में कैसे शामिल हो ये भी बहुत अहम मसाला है आइए इस मसले के बारे में शरी रहनुमाई जो है आ, वो सुनते हैं उम्मीद करता हूँ इन आपके लिए और मेरे लिए फ़ायदेमंद होगी और इसको जेनिशिन कर लीजिए और हो सके तो आगे भी पहुँचाइए इन शह यह सदका जारी होगा इमाम और एक मुक्तदी जमात कायम कर चुके थे अब मज़ीद एक मुक्तदी आया तो अफ़ल ये है कि मक्तदी पीछे आ जाए और अगर मुक्तदी मसाला मालूम ना होने की वजह से पीछे ना आए तो इमाम को आगे बढ़ना चाहिए लेकिन अगर इमाम और मुक्तदी में से कोई भी आगे पीछे नहीं हुआ तो आने वाले को चाहिए कि मुक्तदी को पीछे आने या इमाम को आगे बढ़ने का इशारा कर दे मगर जब ये नया मुक्तदी इशारा करे तो उन दोनों में से जिसे इशारा किया गया हो चाहे मुख्त को चाहे इमाम को अच्छा वो चंद लम्हा के वक्फे से हरकत करे अगर मुख्त ने पीछे आना है तो जब से ही इशारा हाथ का इशारा हुआ तो थोड़ी देर वक्फा करे अगर इमाम को है तो वो भी ताकि ये महसूस हो कि गोया ये शरीयत के हुक्म की पैरवी करते हुए हरकत कर रहा है ठीक है मुक्तदी के हुक्म की वजह से नहीं कर रहा जो नया बंदा आया उसकी वजह से नहीं आगे पीछे हो रहा ये इसको शरीयत का हुक्म है शरीयत के हुक्म की, की पैरवी करते हुए यानी कि अगर मुक्तदी है तो पीछे आया और इमाम है तो आगे गया है और हरकत करने वाले के दिल में भी शरीयत की इत्तिबा की नीयत हो कि शरीयत के हुक्म मानते हुए मैं यानी कि आगे पीछे अगर इमाम है तो आगे जा रहा है मुक्तदी तो पीछे आ रहा है मुक्तदी के इशारे की तामील की नीयत ना हो कि इशारे की तामील की नीयत करने से उसकी नमाज फासिद हो जाएगी अगर किसी ने ऐसा मामला किया मुक्तदी ने हाथ लगा दिया अब पीछे आने वाले ने कहा इसके इसने मुझे कहा है कि पीछे आ जाओ इसका मतलब ये है अगर वो इस तरह इस नीयत से पीछे हुआ तो उसकी नमाज टूट जाएगी नमाज फासिद हो जाएगी और ये बहुत अहम मसाला है इसकी तरफ तोजो देनी चाहिए अगर नहीं देंगे तो नमाज दुरुस्त नहीं होगी अलाम इब्ने आबिदीन शामी ले आप लिखते हैं जब एक शख्स इमाम की इब्तः करे फिर एक और नमाजी आ जाए तो इमाम आगे अपने सजदे की जगह की तरफ बढ़ जाए और एक जगह पे है कि जब नया मुक्तदी आए तो मुक्तदी इमाम की दाएं जानब से हटकर पीछे आ जाए और कदीर में है कि अगर एक शख्स ने इक्तदा की हो और फिर तीसरा शख्स यानी दूसरा मुक्तदी आ जाए तो वो पहले मुक्तदी को तकबीर तहरीमा बांध लेने के बाद पीछे खींच ले और अगर तकबीर से पहले खींचे तो इसमें भी कोई मज़ायक नहीं और ये भी कहा गया है कि इमाम आगे बढ़ जाए तो तीनों में से जिसका के ऊपर तरकीब बना सकते हैं सही तरीके से कर देनी चाहिए यानी कि इनका जो इबारत से जो हमें सबक मिल रहा है ये कि तीसरा शख़्स पहली साफ में इतदा करे और इमाम के आगे बढ़ने वाले कॉल का मतलब ये है कि तीसरा शख्स उस मुक्तदी के पहलू में ही खड़ा हो जाए जो राय ज़्यादा जाहिर है वो ये है कि जब दूसरा मुक्तदी आए तो पहले मुक्तदी को चाहिए कि वो पीछे आ जाए अगर वो पीछे आ जाता है तो ठीक है वरना नया आने वाला उस उसे पीछे खींच ले बशर्ते के उस पहले मुक्तदी की नमाज टूटने का अंदेशा ना हो और तरीक़ा अलामा मौलाना मुफ्ती अब जदर आज़मी रहा आप लिखते हैं एक शख्स इमाम के बराबर खड़ा था फिर एक और आया तो इमाम के आगे इमाम आगे बढ़ जाए और वो आने वाला इस मुक्तदी के बराबर खड़ा हो जाए या वो मुक्तदी पीछे हट आए खुद या आने वाले ने इसको खींचा हो ख्वा तकबीर के बाद या पहले ये सब सूरतें जायज हैं जो हो सके करे और सब मुमकिन है तो इख्तियार है मगर मुक्तदी जब एक हो तो इसके पीछे इसका पीछे हटना अफजल है और दो हो तो इमाम का आगे बढ़ना अफजल है अगर मुक्तदी के कहने से इमाम आगे बढ़ा या मुक्तदी पीछे हटा इस निय से कि यह कहता है इसकी मानो तो नमाज फासिद हो जाएगी और हुक्म शरा बजा लाने के लिए हो तो कुछ हर्ज नहीं तो ये सारी इबारात जो हैं जो अर्ज की हैं इनका खुलासा ये है अगर आप मुक्तदी हैं बने यानी कि दो बंदे नमाज़ पढ़ रहे थे और आप पीछे से आके मिले हैं तो आपको चाहिए कि उनको हाथ लगाइए लेकिन हाथ लगाने जिसको लगाया है उसका ये जहन हो कि मुझे शरीयत का हुक्म मानते हुए अगर मुक्तदी तो पीछे आ जाएगा इमाम है तो शरीयत के हुक्म की, की पैरवी करते हुए वो आगे चला जाएगा अगर आपको कभी ऐसा हो तो यह अपने जहन मशीन कर लीजिए कि आपने भी यही जहन में रखना है कि मैं शरीयत की पैरवी करते हुए इतबा करते हुए शरीयत का हुक्म मानते हुए या तो पीछे आ रहा हूँ अमाम है तो आगे जा रहा हूँ ऐसा नहीं है कि किसी बंदे ने हाथ लगाया और ये जेनिशिन कर लिया जी कि मैं यानी कि ये मुझे कह रहा आगे चले जाओ तो अगर किसी बंदे की मानी या लुकमा लिया तो इस तरह नमाज टूट जाएगी ये बहुत ही अहम मसाला है इसको जे कर लीजिए और बल्कि हो सके तो बार बार सुन लीजिए ना समझ आए तो अहल सुन्नत से रबता करके इसकी तस्दीक कर लीजिए और अपनी नमाज को दुरुस्त कीजिए अल्लाह पाक मुझे और आपको अमल की तोफ़ी कता फ़रमाए आमीन बिजा नबीन सल्ल व